सब्सक्राइब कीजिए ट्रिक्स वर्ल्ड चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है संतोष और मैं आज आप लोगों के सामने लाया हूँ ज़ेनफोन मैक्स प्रो M1 की अनबॉक्सिंग, जो एक रिफर्बिश्ड फ़ोन है। ये मैंने फ्लिपकार्ट का ही साइट है जो टू गुड है। ये बहुत ट्रस्टेड साइट है, इसलिए मैंने ये ऑर्डर किया है। मुझे ये प्राइस 7,200 रुपये लगी। तो चलिए इस वीडियो में देख लेते हैं कि इस बॉक्स में क्या क्या आपको ओरिजिनल चार्जर्स वगैरह मिलती है या फिर कंपनी की ओर से मिलती है। देख सकते हैं सब बॉक्स के चारों ओर कुछ नहीं है। टू गुड की ब्रांडिंग से इसके हटाते हैं प्लास्टिक रैप को। ये हमने हटाया। इसको भी निकाला और यहाँ एक सील मिलती है, इसे ब्रेक करते हैं। यहाँ भी एक सील मिलती है, इसे भी ब्रेक कर लेते हैं। इसे रखते हैं साइड में और देखते हैं और क्या क्या मिलती है हमें। तो ये बिल्कुल मैंने पिछली बार फ़ोन ऑर्डर किया था, उसमें टू गुड की मिली थी हमें बॉक्स ये, लेकिन मुझे आज ओरिजिनल बॉक्स मिला। आप देख सकते हैं इसमें ज़ेनफोन का ही। तो ऊपर मिल जाती है पम्फलेट जिसमें लिखा है वी लव फोटो। तो देख लेते हैं इसमें क्या है। देख सकते हैं ये आसूस की है। और क्या मिलती है देख लेते हैं। तो अंदर और कुछ नहीं मिलती, इसे रखते हैं साइड में और फ़ोन में आते हैं। देखते हैं फ़ोन कैसा मिलता है। तो ये निकाला फ़ोन, हमें प्लास्टिक रैप को हटाते हैं। फ़ोन बिल्कुल नए जैसा है, थोड़ी थोड़ी स्क्रैचेज हैं, थोड़ी थोड़ी माइनर सी। और यहाँ पे आपको मिल जाती है IMEI इंफॉर्मेशन। आप देख सकते हैं बिल्कुल फ़ोन नई जैसी लग रही है। आप देख सकते हैं कहीं से भी स्क्रैचेस नहीं है। इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं और आगे क्या मिलती है हमें। तो इसको रखा हमने साइड में और देखते हैं अंदर क्या मिलती है। टू गुड की ओर से एक वारंटी कार्ड, एक कॉन्फ़िगरेशन गाइड, इसको भी रखते हैं साइड में। और आप देख सकते हैं ये मैच बॉक्स जो ओरिजिनल बॉक्स के साथ आती है वो भी हमें मिली है। तो ये अच्छी बात है। इसको रखते हैं साइड में। इसकी केबल्स आसूस की केबल्स है, आप देख सकते हैं। ये आसूस की ब्रांडिंग के साथ है। और एक आसूस का ही चार्जर आप देख सकते हैं। यहाँ पे इसकी रेटिंग दिखा देता हूँ मैं आपको, शायद ये आपको नहीं दिखेगी, लेकिन इसकी रेटिंग है 5 वोल्ट्स 2 एम्प्स 10 एम्पियर का चार्जर है। तो इसको रखते हैं साइड में और देखते हैं फोन कैसा मिला है। तो करते हैं बूट। बैटरी है थोड़ी सी, ये लिखा आ गया आसूस। तो मैं फटाफट सेटअप कर लेता हूँ, उसके बाद मैं वीडियो को आगे बढ़ा के देखता हूँ क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मुझे प्रोटेक्ट योर फ़ोन करने बोल रहा हूँ, तो मैं सेटेज फिंगरप्रिंट करता हूँ। नेक्स्ट फिंगरप्रिंट प्लस पैटर्न, मैंने पैटर्न अपना डाला। फिर से अब मैं इसकी ब्राइटनेस तो नहीं बढ़ा सकता हूँ, लेकिन बस छूने को बोल रही है। देख सकते हैं काफ़ी फास्ट है। 1 सेकंड में से हो चुकी है। नेक्स्ट आसूस मैं बाद में इसे करता हूँ।
नेक्स्ट, डन। देख सकते हैं इसका फ़ोन तो नई जैसी लग रही, तो चलाने में फिर नई जैसी हो रही है। मैं एक बार इसमें देख सकते हो आप, एंड्रॉयड 8.1 मिलती है। और स्टोरेज में आपको दिखा देता हूँ, तो 27% यूज़ यहीं पर आपको दिख रही है। 23.24 GB फ्री में दी है, आप देख सकते हैं। तो आप चाहें तो ये वेबसाइट से कोई भी फ़ोन ऑर्डर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी फ़ोन मिलती है। मैं कुछ सैम्पल्स और दिखाता हूँ इसके कैमरे की। तो ये नॉर्मल मोड की फ़ोटो आप देख सकते हैं, फ़ोटो काफ़ी अच्छी आ रही है, कलर डिटेल भी काफ़ी अच्छी है। ये भी नॉर्मल मोड की फ़ोटो है। इसमें आप एक एक ब्लर आप देख सकते हैं, ये पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटो है, इसमें आप ब्लर देख सकते हैं। इसमें भी डिटेल्स काफ़ी अच्छी है, इसमें तो डिटेल्स आपको काफ़ी अच्छी मिलती है। ये नॉर्मल मोड की फ़ोटो है। और ये भी, सॉरी ये दोबारा दिख गया, ये पोर्ट्रेट मोड की फ़ोटो है। ये HDR इफेक्ट दे रही है, लेकिन नॉर्मल मोड की फ़ोटो है, आप देख सकते हैं। ये भी नॉर्मल मोड की फ़ोटो, इसमें आप देख सकते हैं बैकग्राउंड कलर काफ़ी अच्छा और कलर सैचुरेशन भी काफ़ी अच्छा है। ये ओवर एक्सपोज्ड लग रहा है, बट ये नॉर्मल मोड की फ़ोटो है। और थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें। और अगर आपको ये फ़ोन लेना है तो आप ये साइट से ले सकते हैं। फ़ोन थोड़ी सी हीट हो रही है, मुझे ऐसा लग रहा है, पता नहीं, लेकिन अगर आपको ये फ़ोन लेनी है तो आप ये साइट से ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी है। आप चाहें तो ले सकते हैं। बाकी अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दें। थैंक यू।